दोस्तों, बच्चों में खांसी और जुकाम आम समस्या है। ऐसे में डॉक्टर अक्सर टसिन डीएमआर पेडियाट्रिक सिरप लिखते हैं। ये सिरप खांसी को कम करता है, नाक बहना और एलर्जी जैसे लक्षणों से राहत देता है। इसमें डेक्स्ट्रोमेथॉर्फन खांसी दबाने के लिए, फिनाइलफ्राइन नाक की बंदिश खोलने के लिए और क्लोरफेनिरामिन एलर्जी से राहत के लिए होता है। याद रखिए, बच्चों को ये सिरप केवल डॉक्टर की सलाह और सही डोज में ही देना चाहिए। दोस्तों, अगर जानकारी काम आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब